इस आवाज को ध्यान से सुनिए। इस आवाज को नासा के भेजे गए स्पेसक्राफ्ट वॉयेजर 1 के द्वारा कैप्चर किया गया है। इसे नासा की वॉयेजर 1 टीम ने सबसे पहले 2018 में सुना था। इसकी फ्रीक्वेंसी 3 किलोहर्ट्ज है और ये लगातार 3 साल से स्टेबल बनी हुई है। कई लोगों का ये भी मानना है कि इन रेडियो सिग्नल्स को एलियंस के द्वारा भेजा गया है, और दरअसल नासा के साइंटिस्ट के मुताबिक इसके पीछे का असली कारण प्लाज्मा वेव्स है। सोलर विंड्स का कुछ हिस्सा हीलियोस्फीयर से बाहर इंटरस्टेलर स्पेस में भी ट्रैवल करता है। इंटरस्टेलर स्पेस में स्टार फॉर्मेशन के बाद बची हुई गैसेस मौजूद होती है। जब सोलर विंड्स इंटरस्टेलर स्पेस में एंटर होती है और वहां मौजूद गैसेस के पार्टिकल्स के साथ इंटरेक्ट करके वाइब्रेशन क्रिएट करती है। इन वाइब्रेशंस को प्लाज्मा वेव्स नाम दिया गया है, और इसी प्लाज्मा वेव्स को इस मिस्टीरियस साउंड के पीछे का कारण बताया जा रहा है। हालांकि ये थियरी पूरी तरह से प्रूवन नहीं है। अभी तक ये सिर्फ साइंटिस्ट के द्वारा किया गया एक एजम्पशन ही है। क्या इसका कोई एलियन कनेक्शन है? आपका क्या मानना है इस बारे में? कमेंट करके जरूर बताएं।